अल्लाह ने इन परिंदों को ऐसी आवाजें दी हैं जो आपको हैरान कर देंगी। नंबर 1, हॉर्न्ड स्क्रीमर। इसकी आवाज सुनकर आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई गधा जोर से चिल्ला रहा हो। नंबर 2, ब्लैक कॉलर्ड स्टारलिंग। इस पक्षी की आवाज ऐसी है जैसे कोई छोटा बच्चा जोर जोर से रो रहा हो। नंबर 3, लायर बर्ड। ये परिंदा तो मिमिक्री का उस्ताद है। गाड़ी का हॉर्न, कैमरे का क्लिक या किसी और परिंदे की आवाज सबकी नकल कर सकता है। नंबर 4, ऑस्ट्रेलियन बस्टार्ड। इस पक्षी की आवाज इतनी गहरी और भारी है कि सुनकर ऐसा लगता है जैसे कोई शेर दहाड़ रहा हो। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है,